कहाँ जा रहे हो? पिछले दोस्त का बर्थडे है तो वहीं जा रहा था। थोड़ा फन करेंगे, चिल करेंगे। रात को लेट हो जाएगा मुझे आने में, ठीक है? सुनो मेरी बात, जिस तरह जा रहे हो ना उस तरह वापस आना, वरना फिर मैं अच्छा फन फैला दूंगी। समझ में आई? हेलो